आऊंगा। कल कार्यवशात मुझे 2-3 जगह जाना था, तो आजकल मैं हूँ वृंदावन 2 दिन, तो मैंने सोचा जरूर कथा का आनंद लेने जाऊंगा। देखिए, अभी गोवर्धन लीला का आनंद लेने यहाँ पर चलेगी कथा गोवर्धन का। तो भगवान गोविंद, उनके मन में ये भाव जगा कि इंद्र के मन में थोड़ा सा अहंकार हो गया है। इदं द्रक्षति इरिंद्र एव इंद्र। तो उनको लगा कि ये तो ठीक नहीं है, और मेरे गोविंद जिस पर महान कृपा करते हैं उसके अहम को दूर करते हैं, उसमें अहम रहने नहीं देते। और इंद्र तो क्योंकि देवराज है, तो भगवान ने पूरी लीला बनाई कि भाई आप लोग जो है मेरी पूजा करो। अब मैं ऐसे बोलूंगा कि मेरी पूजा करो तो ब्रजवासी तो बोल देंगे मोधो को आवे ना, हमारे बीच में भगवान बने। लेकिन मेरा अपना जो स्वरूप है वो श्री गोवर्धन नाम। आपको बताऊं, हमारे ब्रज में तीनों देव 3 पर्वत के रूप में वास करते हैं। आप लोग बरसाना धाम गए होंगे। बरसाना श्री किशोरी जी का पवित्रतम धाम। बरसाने जैसा मंदिर दुनिया में दूसरा नहीं है। उससे बड़े मंदिर हो सकते हैं, उससे बढ़िया भी हो सकते हैं, पर जैसा बरसाना धाम का लाडली जी का मंदिर है दिव्य छटा, वैसा संसार में दूसरा मंदिर है नहीं। तो बरसाने का जो पर्वत है वो ब्रह्मा का रूप है। साक्षात विधाता ब्रह्मा पर्वत के रूप में वहां विद्यमान है। और गोवर्धन नाथ जो है वो साक्षात विष्णु है, साक्षात नारायण है। और नंदगांव का जो पर्वत है वो साक्षात नंदेश्वर शिवजी का रूप है। तो कन्हैया ने सोचा कि मेरा रूप जो गोवर्धन है उसकी पूजा ये लोग करेंगे तो कितना अच्छा है। भगवान ने अपनी बात रखी। अब 7 वर्ष के छोटे छोटे बच्चों की बात कभी कभी लोग डांट देते, मोधो आवे ना, और हमारे बीच में ज्ञानी बन के हमें उपदेश दे दो, ऐसे बोल देते ब्रजवासी को महाराज। तो कन्हैया ने बड़ी सुंदर लीला रची। और नंद बाबा के पास जब आए और पूछने लगे बाबा ये जय जय कौन है, तो नंद बाबा ने कहा पर्जन्यो भगवान इंद्रो मेघास्तस्यात्ममूर्तय ते विवर्षन्ति भूतानां प्रीणनम जीवनम पय। ये जो इंद्र है ना बेटा, हम लोगों के भगवान है। और वो ये मेघास्तस्यात्ममूर्तय, मेघ उन्हीं का स्वरूप है। हम लोग देवकी परमानंदम कृष्णं वंदे जगद्गुरुं अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। साक्षात गोविंद का स्वरूप श्रीमद् भागवत जी व्यास मंचासी परमादरणीय श्रीमद् भागवत के सरस व्याख्याता बटुक जी, श्री हम लोग तो बटुक जी नाम से सहजता में ले सकते हैं नाम। अंकित कृष्ण जी महाराज बटुक जी, मेरे पास में चतुर नारायण जी विराजमान हैं। ये भक्ति रस के बड़े चतुर व्याख्याता है। और पूरा यजमान परिवार जो कथा का आयोजन कर रहे हैं उन सबके प्रति बहुत बहुत मंगल कामना। जैसा कि अभी मेरे पास में व्यास जी बता रहे थे, भागवत जी का 5म दिवस है। और मैं जब आया तो 56 भोग दर्शन मुझे हुए, तो मुझे लगा कि आज गोवर्धन लीला
होली शायद भागवत का तो एक एक अक्षर, एक एक शब्द सब भगवत स्वरूप है, कृष्ण रूप है। श्रीमद् भागवताख्योयम प्रत्यक्ष कृष्ण एव ही, भागवत साक्षात कृष्ण है। और भक्ति ज्ञान वैराग्य तीनों की पुष्टि, ज्ञान वैराग्य की पुष्टि और भक्ति की संतुष्टि, ये श्रीमद् भागवत जी की कथा से होती है। और वो कथा भी फिर ब्रजमंडल में हो, मथुरा में हो। श्रीमद् भागवत जी में लिखा है, मथुरा भगवान यत्र नित्यम सन्निहितो हरि। मथुरा कैसी भूमि है कि मथुरा भगवान यत्र नित्यम सन्निहितो हरि, परमात्मा जहां नित्य विद्यमान है, नूतन रूप में विद्यमान रहते हैं, उसे मथुरा कहते हैं। तो ऐसी मथुरा नगरी में, हमारे ब्रज की पवित्रतम नगरी मथुरा में, और ये राजधानी वृंदावन के निकट है, इसलिए भी मथुरा बहुत वंदनीय हो गई है। तो मथुरा में, और यत्र प्रविष्टो सकलोपि जंतु आनंद सच्चिद घनताम उपैति, वृंदावन रसामृत ग्रंथ में वर्णन आता है कि नमः परमहंसाय चरण कमल चिन्मकरंदाय भक्तजनमान श्रीवासाय श्रीरामचंद्राय श्री सीतानाथ समारंभां श्रीरामानंद मध्यमाम् अस्मदाचार्य पर्यन्तां वन्दे श्री गुरु परंपरा। गौरी भक्तवत्सल भगवान की जय। श्रीमद्भागवत महापुराण की जय। पूज्य व्यास जी महाराज की जय। श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। जय जय श्री राधे। परम करुण असरण शरण दीन बंधो करुणासिंधु दयासिंधु भगवान राधारमण, उनकी ही वांगमयी प्रतिमूर्ति श्रीमद् भागवत महापुराण व्यास मंच को सुशोभित करते हुए अपनी सुमधुर वाणी से भक्तजनों के हृदय में भगवत भक्ति का संचार कर रहे और संतों के परम लाडले, गुरुजनों का अत्यंत आदर करने वाले पूज्य व्यास जी महाराज हमारे पास में विराजमान। अभी जो व्यास जी ने कहा कि भागवत के भास्कर, तो अब तो आपके लिए ये उपाधियां भी छोटी है, क्योंकि आप तो ऐसे भागवतोपासक हैं कि निरंतर आपका जीवन भागवत में ही है। और सच ही कहा पूज्य व्यास जी ने कि जो भी व्यासपीठ है, आज जो भी लोग कथा वाचन कर रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं प्रेरणा और प्रसाद पूज्य श्री का ही है। ऐसे पूज्य गुरुदेव यहाँ विराजमान है, उनके श्री चरणों में बारंबार नमन। समस्त विद्वजन, आचार्य वृंद, संगीतज्ञ बंधु, श्रोता बंद, सभी को यथायोग को प्रणाम निवेदित करते हुए सुंदर कथा का हम लोग आनंद ले रहे हैं। देखो, धाम में या तीर्थ में जाकर कथा करने का ये बड़ा सौभाग्य है, ये बड़ा महत्व बढ़ जाता है। धाम की महिमा तो है ही, और वहाँ कथा के साथ साथ महापुरुषों के दर्शन और उनके वचनामृत का लाभ भी सहज प्राप्त हो जाता है। इन 7 दिनों के मध्य में
कई महापुरुषों के दर्शन आपको यहाँ से हुए हैं, हो रहे हैं, होंगे। धाम में, तीर्थ में कथा कराने का ये विशेष लाभ हो जाता है। आप अपने यहाँ कथा करवाते तो बहुत प्रयत्न के बाद भी इतने महापुरुषों को एक जगह बुला पाना मुश्किल था, लेकिन धाम में कथा करने से ये सहज सुलभ हो जाता है कि दिव्य महापुरुषों के दर्शन का लाभ भी सहज प्राप्त हो जाता है। क्योंकि भारत भूमि तो पूरी भूमि ही दिव्य और धन्य है, पर उसमें ये ब्रज भूमि रस भूमि और प्रेम की भूमि है। इस ब्रज भूमि में बैठ करके जो भागवत रस ग्रंथ है उसका आश्रय लेकर बैठे और ऐसे किसी रसिक महापुरुष से कथा सुने तो फिर तो निश्चित ही रसेश्वर रासेश्वर भगवान श्री कृष्ण हृदय में प्रेम रस उत्पन्न कर ही देंगे। भगवान की कृपा होनी चाहिए।